हाथ पकड़ के रखिएगा, सांस लें, छोड़ें, छोड़ें, सांस लेंगी, छोड़ें, सांस लें, छोड़ें, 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 एक बार फिर से लें, छोड़ें, एक बार और, छोड़ें। इस पार्ट को रिलीज कर देता हूँ मैं गुरु की स्मरण से। सांस लीजिए, छोड़ेंगी, दूसरा सांस लें, छोड़ें, सांस लेंगी, छोड़ें, यस, यहाँ पे आ जाएंगी, सांस लें, छोड़ें, फिर से लें सांस, छोड़ेंगी, अब जो रेट्रोलिस्थेसिस है L5 की, उसको फिक्स करेंगे, सांस लें, छोड़ें, आगे खींचेंगे हम नीचे से, गर्दन जैसे ही खींचेंगे नीचे तक एक लहर जाएगी, सांस लेंगे, छोड़ें, ओह नीचे तक आया झटका, लूज करें और लूज करें और लूज जाइए नीचे की तरफ, इसको यहाँ रखें, एल्बो को पकड़ लीजिए अपने इस तरीके से, बस छोड़ दें ढीला, सांस लें, छोड़ें, इसको यहाँ रखें, बस एक सेकेंड, बस ढीला छोड़ दो, लूज करेंगी, यस, शोल्डर ब्लेड को खोलने के लिए अगर आपको हाथ को सांस छोड़ते पीछे आ जाएंगे, पीछे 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 पीछे, दोनों हाथ पकड़ लें इस तरीके से, यस, ढीला छोड़ दें बॉडी आप, सांस लें, छोड़ें, रिलैक्स कर दें, दोनों लेग सीधे कर दें, इसको और एक यहाँ रख दीजिएगा, आगे आए और आगे और आगे और आगे और आगे और आगे, बस सांस लें, छोड़ें, यस, सांस लेंगी, छोड़ेंगी,
इसी नी में दर्द आ रहा था ना, हाँ, छोड़ दें। सांस लें, छोड़े। इसको ऐसे छोड़ दें। ढीला छोड़ा, ढीला ढीला ढीला। सांस लें, छोड़े। यूज़ कर दें। इस साइड में बड़ी स्टिफनेस है। इस तरफ हाँ, ये राइट साइड। पकड़ लीजिए हाथ को। यस। अब हम एडजस्ट करेंगे L4 L5। अच्छा, हाथ पकड़ के रखिएगा, सांस लें, छोड़ें। यस। दूसरी तरफ जाए प्लीज। यहाँ छोड़ दें, गिरा छोड़ दें। मैं गिराऊंगा नहीं मैं। L5 S1 करेंगे यहाँ ओपन हम लोग। सांस लें, छोड़ें। सीधे बैठ, धीरे छोड़ दें। इसको भी ऑलमोस्ट बराबर ही है। एंकल में आ रहा था इसके में, हाँ सर। थोड़ा ऊपर जाइए। सुबह उठती हूँ ना तो ये पैर दर्द करता है। यहाँ पे दर्द करता नीचे की तरफ। नहीं सर, तल भी नीचे। ये तलवा सर दोनों या ये सिर्फ ये तलवा? ये वाला सर। ये वाला तलवा। करता तो दोनों भी मुझे कुछ ज़्यादा ही। लास्ट थोड़ा सा लेफ्ट में आ जाइए हल्का सा। इस जॉइंट को खोलेंगे हम लोग, जो टाइट टाइट लगता है आपको। हाँ सर, इससे दोनों ही टाइट लगते हैं। बस इसको हिप का हिप खोलेंगे। ठीक है, अपना टांग मेरे शोल्डर पे रखिए और लूज कर देंगे बॉडी को लिए। छोड़े, दोनों घुटने मोड़ लें। पिबिक सम्फाइसिस को ओपन करेंगे हम। सांस लें और अंदर दबा दें पूरी ताकत से। दबाइए, बस। बैठो जी। ये तो कभी चटकते ही नहीं है मेरे। अभी चटक रहे हैं। आप ही कैसे? देखो सारे चटक रहे हैं। हाँ, सारे चटक रहे हैं। एक और, यस। इसको ऐसे ही। कान रहेगा। कान भी
कर लेते हैं। ओए अरे नाभि करते हैं धरण। खाली पेट हो अभी आप? हाँ सर। ठीक है, लेट जाइए। सब जाए नीचे की तरफ। ऊपर सर आप एक ब्रांच हमारे उधर भी कर लीजिएगा, बहुत मरीज है सच में सर, दूर की वजह से बेचारे बहुत मतलब आते हैं लोग यहाँ से, कहाँ से लोग आते हैं। आसाम, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, सब जगह से बहुत आते दूर दूर से आता है सर। आते हैं। मेरे घर में तो 4 मरीज हैं। 4 मरीज हैं। आज मैं मम्मा को बोल रही थी मम्मी आज आप चलो, मम्मी कह रही है मुझे आदत पड़ गई है अब। हाँ, ज़्यादातर लोगों को आदत पड़ जाती है। आप लोगों के लिए मैसेज है वीडियोस, अगर आपको भी ऐसे दर्द सहने की आदत है तो अच्छी आदत नहीं है बिल्कुल भी। आप उसको दिखा लीजिए, नहीं तो आप उसके साथ ही रहना स्टार्ट कर देंगे और आपको पता नहीं लगेगा वो बीमारी कब छोटी सी तो बहुत बड़ी बन गई है। सर मम्मी का वेट थोड़ा ज़्यादा है तो क्या मम्मी को भी हो जाएगा? कितना वजन है? मोटी है मम्मी। 70 किलो? ज़्यादा 70 तो सर मुझ में है। कर तो सकते हैं, ट्रीटमेंट तो सबके लिए होता है हमारे पास में। बात यह है कि हम कितना परसेंटेज तक ठीक कर पाएंगे वो देखने के बाद ही पता लगेगा। तो मैं एक बार जरूर लेकर आपकी नाभि जो है ऊपर की तरफ आई हुई है। ये ये यहाँ दर्द यहाँ पे दर्द। हाँ, दिखा देते हैं आपको, एक बार चेक करेंगे। इसलिए मेजेंट्रिक आर्टरी है, इसके अंदर फिजियोलॉजिकल माल अलाइनमेंट हो जाती है, मतलब ये फंस जाती है, अटक जाती है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको धड़कन नज़र आएगी। ये देखिए, ये ऐसे ऐसे हो रहा है ना, ये इसी को फिक्स करना है। नीचे लाएंगे तो धड़कन नीचे आ जाएगी। पेट भी देखेंगे तो टाइट आपको नज़र आएगा, टाइट पेट है। अब करने के बाद सॉफ्ट भी हो जाएगा पेट। पाँव के पंजे ऊपर और नीचे करेंगे आप। सांस लेंगे ऊपर, छोड़ेंगे नीचे, फिर से ऊपर, छोड़ें, ऊपर, छोड़ें, ऊपर, छोड़ें, ऊपर, छोड़ें, ऊपर, छोड़ें, ऊपर, छोड़ें। बस। राइट घुटने को मोड़ो जी, राइट को मोड़ो, मोड़ो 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 मोड़ो, सीधा कर दो, फिर से मोड़ो, सीधा कर दो, मोड़ो जी, लेफ्ट वाले को मोड़ो, सीधा, फिर से मोड़ो जी, सीधा, फिर से मोड़ो जी, सीधा। बस। दोनों घुटने को मोड़ लो, फिर से मोड़ो, मोड़ के रखो, मोड़ के रखो, बस मोड़ के रखो। मम्मा बस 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 बस। अब सीधा कर दो जी। सांस अंदर में छोड़ दो। आप देखिए सेंटर में आपको बीट आएगी भी, आपको भी दिखाते आइए। अब तो बहुत तेज आ रही है पहले नहीं थी। ध्यान से, धीरे से देखिए, इधर का नाभि, ये नाभि। अब आपको पेट भी देखिए सॉफ्ट लगेगा, और आपको दर्द नहीं होगा। बैठ जाइए जी। मैंने कहा नहीं